नमस्ते दोस्तों, गुड इवनिंग। दोस्तों, ये फिलिप्स कंपनी का एक ट्रिमर रिपेयर कर रहा हूँ। इसे फुल अल्ट्रेशन किया। ये क्या अल्ट्रेशन किया है आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, मैं अनिरुद्ध पाठक आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे वर्कशॉप चैतन्य इलेक्ट्रिकल्स पर। दोस्तों, ये फिलिप्स का ट्रिमर है। इसका प्रॉब्लम देखिए, ये क्या दिख रहा है आपको, चार्जिंग सॉकेट। ये इसका पीसीबी है, चार्जिंग सॉकेट इस पर बैठता है, इस पीसीबी पर। ये हाँ देखिए, इस तरह बैठता है। और इसका कंडीशन क्या हुआ है, कस्टमर ने उल्टा पिन डाल के दबा दिया है जोर से। ये टूट गया है पूरा, और टूट भी गया है, और ट्रैक लेके टूट गया है शायद। देखिए, सभी नेगेटिव के ट्रैक, पॉजिटिव के ट्रैक, सभी ग्राउंड के ट्रैक सभी इस पर दिख रहे हैं आपको। देखिए, ये सॉकेट मैंने हाथ में पकड़ा है, माइक्रो सॉकेट। फिर ये रिपेयर ही नहीं हो सकता। देखिए, आपको दिख रहा है ट्रैक, दिख रहा है क्या इस पर? ट्रैक भी उस सॉकेट के साथ निकल गए हैं। अंदर निकल के पड़ा था स्ट्रीमर में सॉकेट, अभी निकल गया है, निकाला है मैंने। ये पीसीबी भी इसका निकाला है। इसे क्या अल्ट्रेशन किया आपको दिखाता हूँ दोस्तों। वीडियो कंटेंट अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को दोस्तों ज़रूर लाइक कीजिए, और अपने दोस्तों में व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में शेयर कीजिए दोस्तों। बहुत ही यूज़फुल वीडियो होने वाला है ये। देखिए, इसे क्या अल्ट्रेशन किया है। पॉजिटिव नेगेटिव चार्जिंग सॉकेट के वायर। ये फिलिप्स का सॉकेट मिलता है रेडियो को। ओल्ड मॉडल रेडियो थे 5-10 बरस, 20 बरस, 15 बरस पहले के, उससे एक सॉकेट आता था, आइडियो सॉकेट। ओनली सिंगल मोनो सॉकेट का ये सॉकेट लगाया है यहाँ मैंने अभी। देखिए, इधर होल, चपटा होल था, गोल होल कर दिया है। ये सॉकेट यहाँ बैठा दिया है मैंने। इसका ये नेगेटिव सिरा है, नेगेटिव वायर दिखिए आपको दिख रही है। नेगेटिव यहाँ दिया है, पॉजिटिव यहाँ पर दिया है। ये तो रिपेयर ही नहीं हो सकता। ये टेक्नोलॉजी खराब हो गई है अभी। ये सॉकेट बिठा दिया है। उसकी चार्जर की वायर कस्टमर लेके आया था इसके साथ, कंपनी की वायर ही, फिलिप्स की वायर इतनी मिलती है। उसे ये पिन बिठा दिया है मैंने चार्जिंग के लिए। पिन का आगे की सिरा दिख रहा है, पॉइंट आपको मैं उंगली लगा रहा हूँ, ये पॉजिटिव है, ये नीचे का नेगेटिव है। इसमें अभी ये बैठेगा ऐसा, और चार्ज होगा दोस्तों। तो बिठा के दिखाता हूँ, है क्या, बैठ गए। इसी वायर की पिन ये कट कर दी मैंने, इसी टाइप पिन कट कर दी, और इसे ये पिन लगा दी। ये सॉकेट रिप्लेस करके ऐसा सॉकेट बिठा है। अब ये कभी भी ख़राब नहीं होगा दोस्तों। आपको लगा के दिखाता हूँ चालू होता है क्या नहीं। अभी देखिए, चार्जर का इंडिकेटर लगा है। देखिए, यहाँ का भी हरा इंडिकेटर लगा है, मैंने चार्ज हो रहा है। आपको मोटर घुमा के दिखाता हूँ। स्विच है, देखिए छोटा सा। देखिए, मोटर स्पिन हो रही है, मैंने टोटली रिपेयर हो गया दोस्तों। हरा इंडिकेटर इनपुट में आया है, माने इनपुट मिल रहा है अभी से परफेक्टली। अभी पिन निकाल के दिखाता हूँ आपको। देखिए, पिन निकाल दी, हरा इंडिकेटर बन हो गया। देखिए, तब भी घूम रहा है, टोटली रिपेयर हो गया दोस्तों। अभी इसे पैक करना ओनली बाकी है। इस सॉकेट का साथ ये बोल्ट भी आता है इसका छोटा, ये बोल्ट लगा दिया है। ये होल, इसका प्लास्टिक को ज़रा होल बड़ा कर दिया है, ये सॉकेट बिठा दिया अंदर से। सिंपल तरीका है दोस्तों। ये बच गया दोस्तों।
कस्टमर थ्रो करने से बच गया, इसे रिपेयर कर दिया है मैंने, पूरा अल्ट्रेशन कर दिया। पूरा अभी इसको पैक करके मैं दिखाता हूँ आपको। दोस्तों ये पूरा रिपेयर हो गया है, पूरा पैक कर दिया इसे। बैटरी फुल डिस्चार्ज है। यहाँ ब्लेड का लोड लगा तो अभी ये नहीं लग रहा है, अभी इसे चार्ज करना पड़ेगा। ये रेड लाइट होता है, ये बैटरी अभी फुल चार्ज, इसका बैटरी अंदर का फुल चार्ज होता है, ये लाइट रेड होता है, तभी आपको मालूम होगा बैटरी फुल चार्ज। अभी डिस्चार्ज है बैटरी, अभी हरा इंडिकेटर लगा है। इसे पैक कर दिया है। देखिए सॉकेट कैसा दिखता है, देखेंगे लगा के। नहीं है घूमता, थोड़ा सा स्पिन होता है, रखता है। ये ब्लेड लगाया तो निकाला तो घूमता है। देखिए आपको ब्लेड निकाला मैंने, देखिए घूम रहा है। हाथ लगाया तो देखिए रुक रहा है। वोल्टेज परफेक्ट नहीं मिल रहा मोटर को, चार्ज होना पड़ेगा बैटरी पूरा, तभी ये है। देखिए रुक गए, तभी ये ब्लेड आगे का लोड लेगा दोस्तों, चार्ज होने पर फुल। टोटली एक्चुअली रिपेयर हो गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो दोस्तों। ऐसे टेक्निकली रिपेयर की वीडियो मेरे लगभग 520 वीडियो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में मौजूद है दोस्तों। हाउ टू रिपेयर सभी मैं जो मेरे वर्कशॉप पर रिपेयर करता हूँ वो वीडियोस। एक मिनट, वर्कशॉप पर जो रिपेयर करता हूँ उसके भी वीडियो है हाउ टू रिपेयर प्लेलिस्ट में। सोलर वाटर हीटर मेंटेनेंस, सोलर ऑन ग्रिड सिस्टम, सोलर ऑफ ग्रिड सिस्टम, सभी तरह के वीडियो आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में मौजूद है, आप देख लीजिए। वीडियो को लाइक करना मत भूलिए दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। धन्यवाद।